An Academy. Let's crack it. Sir, sir, मुझे An Academy Comeback की scholarship मिल गई. अरे वाह यार, congratulations. Sir, last time खेल रहे थे तो 6th rank थी. अब top 3 में आकर scholarship जीत ली सर. वोट दिया सर, हैं? सर, thanks to you and An Academy. आपने guide किया था. An Academy के lecture और आपकी classes की वजह से फूटा है सर. ये gamified revision quiz है. प्रिपरेशन बिल्कुल सही हो गया होगा. हाँ यस सर, अब बस रिवीजन और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करता रहता हूँ. वेरी गुड, वेरी गुड. लेकिन प्रिपरेशन को बूस्ट करते रहना है. ठीक है, ये कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करते रहो. और अंकुर बाबू, डोंट टेक चांसेस. हैं? Hello everybody, good evening. My name is Vishwadeep and I welcome you all on An Academy Computer Science channel for unlimited learning. Today in this particular session we are going to start a very very important topic, which is semaphore. It's a synchronization tool and it has been asked in GATE exam so many times, so you should of course focus on this particular topic more. And tomorrow, I am going to cover in the next session the questions based on the semaphore. So, I will teach you, actually, I will make you learn how to solve the questions using the semaphore topic. So, without any delay, let's get started. Before we start, let me introduce myself. My name is Vishwadeep and I am working as a channel leader on this particular channel. You can see my profile here. If you guys are learning, this channel is providing you lot of topics and contents and the playlist for your learning. But apart from that, you can have more learning on An Academy's platform absolutely free with more interactive interface. What you need to do to learn absolutely free on An Academy's platform is create your account for GATE EAC category and follow me. Once you will follow, you will be able to access my special classes, which are absolutely free. These special classes are special just because these are absolutely free. Plus, you can access my live special classes also absolutely free. But to unlock the content, you need to use VDEEP10 code. If you are trying to access the free content on An Academy's platform, it includes, yes, special classes, free classes, plus free test series, free test, practice questions, quizzes, and the combat, which is what? Which is the scholarship test. So all these are able to, or you will be able to unlock using this particular code VDEEP10. If you are preparing for GATE, then you will need a preparation through which you can learn the topic in such a way that you can solve the question. Yes, that is more important. Why? Just because if you can learn the topic in such a way that you could understand every single thing, but you are not able to solve the question, then your learning will not help in gaining a good rank in GATE exam. So your learning should be in such a way that you can solve the question. And how you solve the question, it's an art. It's an art, and that particular art comes when you solve multiple complex questions. When you have a systematic and structured learning and practice along with that learning and that particular thing, you can get, you can have learning off on An Academy Plus. Join An Academy Plus so that you can get live classes, which will be interactive classes, and you can learn a lot. Plus, you can learn for the long lasting time. You'll be getting DPP, daily practice problem. You'll be getting some kind of question through which you will learn how to solve the question. You'll be having weekly tests, doubt solving, crash courses, and guidance of educator, which will make your learning more and more and more crisp, more systematic, and more organized. This An Academy Plus subscription is available for 1 month, 3 months, 6 months, 12 months, 18 months and 24 months. You can take the subscription based on your target exam, but I would recommend you go for maximum duration so that you don't have to pay extra amount, or you'll have to pay less amount for per month or per day basis. Use this code during the checkout, VDEEP10, so that you can get 10% discount. But again, I always say, I am saying, this is not the discount code only, dear friends. This
दिस इज द कोड ऑफ इमोशन, कोड ऑफ ट्रस्ट. इफ यू ट्रस्ट दैट आई कैन हेल्प यू इन योर प्रिपरेशन, यूज दिस कोड एंड आई विल गिव यू माई पर्सनल गाइडेंस फॉर योर एंटायर प्रिपरेशन. There is another type of subscription we have, which is iconic subscription. This iconic subscription has all the benefit of an Academy Plus and having a particular extra benefit of a personal coach. This personal coach will give you preparation strategy, one-on-one guidance, customized preparation plan, will track your performance. You will get extra booster session, you will get personalized doubt solving, you will get personalized test analysis and extra practice sets and material also. So if you want to go for more customized and personalized preparation, you should go for iconic subscription. This iconic subscription is available for 12 months and 24 months only. Use this code VDEEP10 to get 10% discount plus my personal guidance for the any kind of subscription. These are the prices written here. Downside are the prices after the discount. There is a batch started 9th of June yesterday only, and this is last full length batch in the evolve and ascend kind of batches. So join these batches and you will be able to cover up all the subjects in much more needed detailed description. My part 2 of CO is starting, which is the most weighted part of computer organization architecture and most important also for your GATE preparation, starting from 16th of June. So as soon as possible, just join an Academy Plus so that you can cover up part 1 and then you can join me live for part number 2. Start karenge session ko, but start karne ke pehle hame chahiye aapka saath. Chaliye to bachcho jaldi se bata dijiye, are you ready or not? If you are ready, then we will start the session. Batao bhaiya, रेडी है? वेरी गुड इवनिंग एवरीबडी, वेरी गुड इवनिंग. आर यू रेडी और नॉट? इफ यू गाइज आर रेडी देन वी विल स्टार्ट द सेशन नाउ. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल सिंक्रोनाइजेशन टूल्स. टूल्स मीन्स those kind of tools with which you can provide the synchronization. There are two types of tool operating system can use to provide the synchronization. One is semaphore, other is monitor. Means using these tools, processes can implement their synchronization solution. So one is semaphore, one is monitor. We will start the char simae. Kisi ka naam char hai? नहीं, किसी का नाम सीमा है. ओके फाइन, सो व्हाट इज सीमाफोर? अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछता है ना, व्हाट इज सीमाफोर, व्हाट यू आर गोइंग टू से इज सीमाफोर इज अ सिंक्रोनाइजेशन टूल व्हिच इज एन इंटीजर वैल्यू व्हिच कैन बी एक्सेस्ड यूजिंग ओनली दीज टू फंक्शंस. फंक्शन नेम इज वेट फंक्शन एंड सिग्नल फंक्शन. सीमाफोर एक ऐसा सिंक्रोनाइजेशन टूल है जो सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही रखता है और ये सिर्फ दो फंक्शन की हेल्प से एक्सेस हो सकता है. व्हाट आर द नेम ऑफ द फंक्शन? वेट फंक्शन, सिग्नल फंक्शन. अदर नेम्स ऑफ वेट फंक्शंस आर पी फंक्शन और डिग्रेड फंक्शन और लोअर फंक्शन. कभी कभी इसको लो या लोअर भी बोलते हैं, लोअर फंक्शन या डाउन फंक्शन. एक और फंक्शन का नाम है, अदर फंक्शन ऑल्सो कैन बी यूज टू एक्सेस द सीमाफोर, दैट इज सिग्नल फंक्शन. अदर नेम ऑफ सिग्नल फंक्शन इज वी अपग्रेड और अप फंक्शन. ठीक है, अब ये फंक्शन करते क्या हैं? ये फंक्शन करते हैं इस सीमाफोर को एक्सेस और उनकी वैल्यू को या तो इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट. These two functions either increments the value of integer or decrements, which does what? मैं बताता हूं. But remember, if somebody asks you what is the semaphore, first of all you tell them that it's a synchronization tool. ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि वेट फंक्शन और सिग्नल फंक्शन जो है उनकी डेफिनेशन कैसी दिखेगी. बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है कि वेट फंक्शन, अगर आपने कॉल किया सीमाफोर एस के लिए तो वेट फंक्शन डिक्रीमेंट्स द वैल्यू ऑफ एस एंड सिग्नल फंक्शन इंक्रीमेंट्स द वैल्यू ऑफ एस. बट एक छोटी सी चीज और है यहां पे, एंड दैट इज दिस. वी विल नॉट डिक्रीमेंट द वैल्यू ऑफ एस व्हेन वी हैव एस वैल्यू लेस देन और इक्वल टू जीरो.
No. This is a while statement. When s value either 0 or less than 0, then my weight s function will be stuck here only. Weight s function yahi atak jayega, aage nahi badh payega. Kyun? Just because it's a semicolon here. Semicolon means empty block. Maine bataya last time aapko, right? So that means agar s ka value छोटा है, बराबर है जीरो के, तो क्या होगा? कुछ नहीं, मेरा जो वेट एस फंक्शन का एग्जीक्यूशन है वो वहीं रुक जाएगा, वहीं रुक जाएगा. ठीक है, अंडरस्टूड? मींस अगर आपने वेट फंक्शन चलाने की कोशिश की, इफ यू आर कॉलिंग वेट एस for सीमा फोर एस एंड एस वैल्यू इज जीरो और एस वैल्यू इज लेस देन जीरो, देन वेट एस फंक्शन कंप्लीट नहीं हो पाएगा. वेट एस फंक्शन कैन नॉट बी कंप्लीटेड. व्हाई? जस्ट बिकॉज दिस विल बी द कंडीशन ट्रू एवरी टाइम. यस, एंड वेट एस फंक्शन एग्जीक्यूशन विल स्टक हियर ओनली. बिजी वेटिंग चलती रहेगी. यू रिमेंबर बिजी वेटिंग? आई टोल्ड यू लास्ट क्लास, आखिरी क्लास में, लास्ट क्लास में मैंने कहा था बिजी वेटिंग क्या होता है. बिजी वेटिंग इज प्रोसेस इज एग्जीक्यूटिंग, यस, कंज्यूमिंग द सीपीयू, यस, बट इज नॉट एबल टू एग्जीक्यूट फर्दर. व्हाई? जस्ट बिकॉज इट इज स्टक इन अ कंडीशन वेयर इट कैन नॉट गो फर्दर, एंड दैट इज व्हाट द बिजी वेटिंग. प्रोसेस इज बिजी, यस, बट स्टिल वेटिंग फॉर द क्रिटिकल सेक्शन, दैट इज बिजी वेटिंग. याद है? So this solution will give me busy waiting here. तो क्या सर सीमा फोर बिना busy waiting के काम नहीं करेगा? कर सकता है, और उसका solution हम बाद में देखेंगे, पहले ये तो देख लें, इतना तो देख लें. नहीं सर अभी चाहिए हमको. अरे दिखाएंगे बबुआ, दिखाएंगे. Okay, now listen. What I'm saying is weight is this, signal is just increments. Fine. So you could understand that if we are having while condition in weight function, then of course at the entry section we will have to use weight function. Why? Just because in the entry section only we will restrict the process, and that particular process will be restricted for what? Restricted to enter into critical section. Process jo hai usko critical section mein enter hone se rokna padega. Kyun rokna padega sir? अरे क्रिटिकल सेक्शन में म्यूचुअल एक्सक्लूजन लगाना कि नहीं लगाना? यस, राइट. सो वेट एस फंक्शन वी विल यूज फॉर व्हाट? वी विल यूज फॉर क्रिटिकल सेक्शन का एंट्री सेक्शन. फाइन, ओके. चलिए, बिफोर वी गो फर्दर एंड क्रिटिकल सेक्शन सॉल्यूशन एंड ऑल वी विल चेक आउट, बिफोर दैट वी वुड लाइक टू टॉक अबाउट टू टाइप्स ऑफ सीमाफोर्स. One is binary semaphore, another one is counting semaphore. Two types of semaphores are there. I guess you all should know the names at least. Meaning of binary semaphore. Arre, naam se hi pata chal raha hai. Binary semaphore can have only two values. Can store only two values. What are the two values? Everybody knows. Either 0 or 1. That's it. Yes. Counting semaphore has unlimited domain of values. It can be any integer. Unlimited domain bola hai means you can make it having any value which you want, but only integers, okay? So any integer it can store, and that particular integer you can take in any range. Now why we use binary semaphore and why we use counting semaphore? Hum kab binary aur kab counting semaphore use karenge? So simple hai yaar. Binary semaphore we will use when we will have to provide the mutual exclusion. And counting semaphore we will use when we will have to provide the limited access, or we will have to control the access of a particular resource. So let's say I have decided that only 10 processes can access this resource at a time, then I will use counting semaphore. Or let's say if I am saying that
मोर देन वन प्रोसेस इफ कम्स फॉर दिस पर्टिकुलर एक्सेस देन आई हैव टू डू दिस और दैट समथिंग लाइक दिस. सो इफ आई हैव टू कंट्रोल द एक्सेस ओवर सम रिसोर्स देन वी विल यूज काउंटिंग सीमाफोर, अदरवाइज वी विल यूज द बाइनरी सीमाफोर फॉर म्यूचुअल एक्सक्लूशन. Right, so I have written here binary semaphore. It is used to implement the solution of critical section problems with multiple processes for mutual exclusion. And here, counting semaphore, it is used to control access to resource that has multiple instances. ठीक है? चलिए अब बात करेंगे आगे. और जी हां, बात करेंगे, बिल्कुल बात करेंगे. सो यू अंडरस्टूड व्हाट इज द बाइनरी सीमाफोर, व्हाट इज द काउंटिंग सीमाफोर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट अ क्रिटिकल सेक्शन सॉल्यूशन. सो एज आई टोल्ड प्रीवियसली, क्रिटिकल सेक्शन सॉल्यूशन के लिए वी शुड यूज वेटेज फंक्शन फॉर द एंट्री सेक्शन जस्ट बिकॉज इट इज हैविंग अ कंडीशन एंड रिस्ट्रिक्शन. यस, एज सिग्नल वी विल यूज टू गिव द सिग्नल दैट आई एम कमिंग आउट ऑफ द क्रिटिकल सेक्शन. मीन्स दिस सिग्नल फंक्शन वी विल यूज फॉर द exit section. Fine. So here is the solution. Look at this. While true, there is a process. Process is having first weightage function, after that critical section, and then signal function. Similarly, other process also will have the same kind of execution. To provide the mutual exclusion and critical section solution using the semaphore, we will keep semaphore initialized with one. And why we keep it as one? Just because we want mutual exclusion. Remember what is mutual exclusion? Kya hota hai mutual exclusion? Mutual exclusion is only one process can enter into critical section. That's why S is equal to one. So that when S is only equal to one, only one process can enter into critical section by subtracting its value. And how a process can subtract its value of semaphore? By running weightage function. So weightage function is done. Semaphore becomes zero. After that, no process can enter into critical section. क्यों? रिमाइंड करवाओ अपने आप को कि वेट एज फंक्शन क्या था. वेट एज फंक्शन कर देता है वैल्यू को एक से डिक्रीमेंट, बट जब एस की वैल्यू जीरो या उससे कम हो जाती है तो फिर वेट एज फंक्शन दूसरी सारी प्रोसेस को यही वाइल में अटका देगा. Understood? Right? So let's run this particular code. What happens? Let's say these are the two processes, P0 and P1. P0 wants to enter into critical section. P0 will execute wait S. S is equal to 1. Yes, wait function will run. Yes. Subtracts the value by 1, decrements the value by 1. S becomes 0. After that, P0 is in critical section. When P1 wants to enter into critical section, P1 will execute wait S function. Wait S function. Now wait S function cannot run. Why? I mean, it cannot complete. Why? Just because S value equal to 0. And there the condition is while S less than equal to 0, then atke raho. Atke raho. Kab tak? जब तक s इज इक्वल टू जीरो है. सो दिस p1 विल स्टक हियर ओनली. इट कैन नॉट कंप्लीट वेट s फंक्शन. इट विल नॉट कंप्लीट वेट s फंक्शन. यस यस. एंड देन टिल व्हाट टाइम? व्हेन p0 विल गेट द CPU back, will complete its critical section, will run the signal s. Signal s becomes s++, becomes 1. And after that, S becomes 1. And after that, now if P1 wants to enter into critical section, P1 now can execute wait S function. But you know what happens? There is a problem. What is the problem? Problem is, I will write the wait S function code. Wait S. This is why. S minus and done. If suppose
P0 is running the weight test initially. When weight is semaphore is 1 only, P0 is running weight test. P0 has checked while S less than equal to 0, yes, condition true. After that, P0 goes ahead. Before P0 runs this, S minus minus, if there is a preemption, weight S function ke execution mein while condition check kar li, ji haan, false aa gayi, hum aage badh gaye, and now we are preempting. Agar ab yahan pe preemption hua S माइनस माइनस के पहले, तो P1 को अभी भी S1 ही मिलेगा, यस yes. तो क्या P1 आगे बढ़ सकती है? यस yes. P1 आगे बढ़ेगी, वेट एस चलाएगी, हाँ, S की वैल्यू इसके लिए जीरो कर देगा और क्रिटिकल सेक्शन में चले जाएगा. देन नाउ वी विल कम बैक अगेन इन P0 एग्जीक्यूशन. अब ये वेटेज फंक्शन वापस से कहां से चलेगा, जहां हम छोड़ के आए वहां से या शुरुआत से? We will execute the weight test function again from starting or from where we left? The answer is from starting. From starting. Aur aisa kyun? Kyunki weight test function jo hai, wo hai atomic function. The execution of weight test will be atomic. Iska matlab kya hota hai, sir? Iska matlab hai ki agar, if we have stopped the weight test function in between, then there will not be any impact of previously run weight test function on the execution. Agar aapne weight test ko beech mein rok diya hai, to jab tak aap wapas aaoge, to aapko weight test initially shuruaat se chalana padega. Jo pehle chala tha, uska koi impact hamare system pe nahi hoga. And that is why, just because weight is function we have made as what? Made as atomic. तो यहां हमको लिखना होगा कि ये जो दो signals हैं या ये जो दो functions हैं, दोनों functions atomic हैं. Atomic का मतलब होता है, the meaning of atomic is either they will complete execution and then only you can go ahead, or if they are not completing execution and you are stopping them in between, then there will not be any impact of their half execution. When you will come back, you will see like these functions have not even started. ये फंक्शन शुरू ही नहीं हुए हैं, इतना इंपैक्ट आपके सिस्टम पे रहेगा. आई गेस यू गाइस अंडरस्टूड. बोलो हां, नहीं समझ में आया है तो ना. सो आई गेस यू अंडरस्टूड दिस एटॉमिक फंक्शंस. यस, ओके. तो एटॉमिक फंक्शन बीच में रुक सकता है. सी, there is a misconception कि atomic function बीच में नहीं रुकेगा. I am telling you, atomic function बीच में रुक सकता है, but अगर उसको रोका तो आपके system में capability होगी कि जो आपने operation अभी शुरू कर दिया था atomic function का, उसका जो भी change हुआ है वो revert हो जाए. जैसे कि आप bank transaction करते हो ना, bank transaction करते हो, तो वो बैंक का जो ट्रांजैक्शन है कि आपके अकाउंट से मेरे अकाउंट में पैसा आ रहा है, चलो उल्टा मान लेते, मेरे अकाउंट से आपके अकाउंट में पैसा जा रहा है, क्योंकि उधर से आने की प्रोबेबिलिटी कम है, आपके पास पैसे नहीं होंगे, थोड़े बहुत मेरे पास हैं. तो लेट्स से कि आई एम गिविंग यू सम अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम माय अकाउंट टू योर अकाउंट. क्या होगा, व्हाट विल हैपन इफ आई हैव इनिशिएटेड दिस ट्रांजैक्शन? इट इज एटॉमिक ऑपरेशन. तो जब अगर मेरे अकाउंट से कट हुआ पैसा और आपके अकाउंट में अगर क्रेडिट नहीं हो पाया, डिपॉजिट नहीं हो पाया, तो क्या होगा? क्या हम इस पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन को बीच में रोक सकते हैं? हाँ, रोक सकता है. अगर कोई कनेक्शन लॉस या किसी रीजन की वजह से ट्रांजेक्शन फेल हुआ, तो हमारे जो मेरे अकाउंट में पैसा था वो मेरे पास रिवर्ट आ जाएगा. सो यू कैन स्टॉप इट, बट द इम्पैक्ट विल नॉट बी देयर. वी विल रोल बैक द इम्पैक्ट ऑफ दैट half execution. That is the atomic one. बड़ी मजा आ गया तुमको सच सुन के. I want कि ऐसा उल्टा हो जाए, कि आप बोलो, हाँ सर, हमारे पास है, we have enough amount of money in our account, and that is what
हम दोनों चाहते हैं, मैं भी यही चाहता हूँ, आप भी यही चाहते हैं, आपका और मेरा दोनों का एक ही एम है और वो है आपका सक्सेस और आपका अच्छा करियर बन जाए। उसके लिए हम भी मेहनत कर रहे हैं, आप लोग भी करते रहिए साथ साथ, देते रहिए साथ, और आपका करियर बनाने की कोशिश जारी रहेगी। चलिए ओके फाइन, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सीमा फोर। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सीमा फोर इज वॉट? फर्स्ट ऑफ ऑल, इट इज यूज टू प्रोवाइड म्यूचुअल एक्सक्लूजन। पहली चीज जो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, म्यूचुअल एक्सक्लूजन और क्रिटिकल सेक्शन की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने के लिए यूज में आता है। सेकेंड थिंग, इट इज यूज टू कंट्रोल एक्सेस ऑफ रिसोर्सेस, ये यूज में आता है बाइनरी टाइप का सीमा फोर। और सेकेंड चीज के लिए यूज में आता है क्या? काउंटिंग टाइप का सीमा फोर। नेक्स्ट, काउंटिंग सॉल्यूशन यूजिंग सीमा फोर कैन लीड टू हैव डेडलॉक। अगर आपको डेडलॉक पता है, वेल एंड गुड, नहीं पता है कोई बात नहीं, होता है कुछ, प्रॉब्लम है, इट्स अ प्रॉब्लम एंड इट कैन हैपन इफ यू हैव द बैड सॉल्यूशन यूजिंग द सीमा फोर। सीमा फोर आर वेरी कॉम्प्लेक्स, ओके? सो इफ इफ वी आर यूजिंग द सीमा फोर बैडली, द सिस्टम कैन हैव द डेडलॉक। नाउ सॉल्यूशन यूजिंग सीमा फोर कैन लीड टू हैव स्टारवेशन। आपको स्टारवेशन तो पता ही है, इफ यू आर फॉलोइंग माई लेक्चर सिंस लॉन्ग, स्टारवेशन यू नो। स्टारवेशन मीन्स अ प्रोसेस कैन वेट फॉर इनडेफिनेट टाइम। ऑफकोर्स यू शुड लर्न ऑपरेटिंग सिस्टम ओनली फ्रॉम प्लस। I will mostly teach operating system on plus also, and definitely I will bring it. So you should learn only from plus, not from you, YouTube. Solution using SEMA 4 can be busy waiting solution. Already I spoke about this. सीमाफोर में लीड टू हैव अ प्रायोरिटी इन्वर्जन। प्रायोरिटी इन्वर्जन का मतलब क्या होता है? प्रायोरिटी इन्वर्जन, फर्स्ट ऑफ ऑल आई एक्सप्लेन यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रायोरिटी इन्वर्जन। प्रायोरिटी इन्वर्जन मीन्स अ लो प्रायोरिटी प्रोसेस में गेट द क्रिटिकल सेक्शन एंड हाई प्रायोरिटी प्रोसेस मे बी ब्लॉक। ऐसा हो सकता है कि लो प्रायोरिटी प्रोसेस जो है उसको क्रिटिकल सेक्शन पहले मिल जाए और हाई प्रायोरिटी प्रोसेस जो है वो ब्लॉक रह जाए। इट इज पॉसिबल। हाउ इट इज पॉसिबल? अगर लो प्रायोरिटी प्रोसेस को एग्जीक्यूशन पहले मिला और वो क्या करने लगे, वो अनब्लॉक कर ले, कैसे? वेट एज फंक्शन चला के। या फिर इट इज पॉसिबल दैट इफ, ऑफ कोर्स वी विल गेट गो फॉर नेक्स्ट टाइप ऑफ सॉल्यूशन। हम देखेंगे एक टाइप का सॉल्यूशन होता है जिसमें हम बिजी वेटिंग अवॉइड करते हैं, और उसमें क्या करते हैं, प्रोसेसेस अगर वेट करती हैं तो उन्हें एक क्यू में ऐड कर देते हैं ताकि प्रोसेस वेट ना करे, या एग्जीक्यूट करते करते बिजी होते हुए वेट ना करे, वो स्लीप हो जाए या फिर वो सस्पेंडेड हो जाए। तो उस केस में ऐसा हो सकता है कि प्रायोरिटी इन्वर्जन हो जाए। प्रायोरिटी इन्वर्जन मीन्स लो प्रायोरिटी प्रोसेस को पहले क्रिटिकल सेक्शन मिल जाए और हाई प्रायोरिटी प्रोसेस अटकी रह जाए। सीमा फोर आर मशीन इंडिपेंडेंट है। ये क्या होता है सर? सर नहीं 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 समझ में नहीं आया सर। ऐसे ही आप पूछते हो, ऐसे ही आपके रिएक्शन होते हैं। यस, व्हाट आई एम सेइंग इज मशीन, सीपीयू, आर्किटेक्चर इंडिपेंडेंट होते हैं सीमा फोर उससे। मतलब कि सीमा फोर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम में आप इंप्लीमेंट कर सकते हो, जी हाँ, और वो मशीन पे या आपके कंप्यूटर के सीपीयू पे या आपके कंप्यूटर के सीपीयू के आर्किटेक्चर पे डिपेंड नहीं करता है। चलो अपनी एक स्टेटस बताओ, अपनी स्टेटस बताओ, समझा क्या नहीं समझा? हिमांशु का क्वेश्चन है सर, एस माइनस माइनस के बाद प्रीएम्पशन होगा तब क्या होगा? देखिए, एस माइनस माइनस के बाद तो वेटेज फंक्शन में कुछ बचा ही नहीं है, एग्जीक्यूशन ही खत्म हो गया है। तो इसका मतलब है कि वेटेज पूरा चल गया। अगर वेटेज पूरा चल गया तो इसका मतलब है कि प्रीएम्पशन कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वेटेज पूरा चल गया मतलब प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में जा चुकी है, अब दूसरी प्रोसेस वेटेज चला के और अटक जाएगी क्योंकि एस माइनस माइनस हो गया है, राइट? चलिए, I want your status.
अंडरस्टूड टिल नाउ? चलो अब कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है पहला बड़ा सिंपल सा, और इसका आंसर पहले मैं चाहूंगा कि आप लोग दें. पहले आप दो, फिर मैं सॉल्व करूंगा. हाँ, कल हम बात करेंगे. अभी अरे अभी कुछ बहुत सारे क्वेश्चन हैं, 3-4-5 क्वेश्चन लेके आया हूं मैं आज. तो जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तब तक आप क्वेश्चन सॉल्व करो, तब तक मैं एक इन्फॉर्मेशन आपको देता हूँ. इन्फॉर्मेशन इज कि आपके साथ में कल मैं सॉल्व करने वाला हूँ कुछ अच्छे क्वेश्चन ऑन सीमाफोर. अच्छे क्वेश्चन का मतलब क्या होता है सर? ऐसे क्वेश्चन जिनसे आपको लर्निंग मिलेगी कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन सॉल्व करना इज डिफरेंट आर्ट. मैं आपको हर बार बोलता हूं, तो कल हम सीमा फोर पे ही काफी सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो वो आपको देखना है और कल अटेंड करना है सेशन को. ठीक है? व्हाट इट सेज, अ सीमा फोर एस इनिशियलाइज विद वैल्यू 10. इज इट पॉसिबल टू इनिशियलाइज अ सीमा फोर वैल्यू विद 10? अभी तक तो हम देख रहे थे या तो 1 हो जाना चाहिए या 0 होना चाहिए बस. यस पॉसिबल फॉर काउंटिंग सीमा फोर. तो ये है काउंटिंग सीमा फोर. कंसिडर अ काउंटिंग सीमा फोर. ओके, एन तो लिखा ही नहीं. काउंटिंग सीमा फोर एस और इनिशियलाइज विद वैल्यू 10. गॉट इट. व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ एस आफ्टर एग्जीक्यूटिंग 6 टाइम पी फंक्शन एंड 8 टाइम वी फंक्शन? अगर आप 6 टाइम्स पी फंक्शन करोगे तो पी फंक्शन हर बार वैल्यू 6 एक-एक से माइनस कर देगा, माइनस 6 हो जाएगी. उसके बाद में 8 टाइम्स वी फंक्शन करोगे तो वैल्यू हो जाएगी 12. क्या आप इसी सीक्वेंस में जाओगे, पहले 6 पी चलाओगे उसके बाद 8 वी चलाओगे? नहीं, किसी भी सीक्वेंस में चले जाओ, आंसर 12 ही आएगा. क्योंकि हर बार जितनी बार पी फंक्शन चलाओगे, पी फंक्शन सीमाफोर की वैल्यू को 1 से डिक्रीज करेगा. और किसी भी सीक्वेंस में वी फंक्शन चलाओ, आपको हर बार वी फंक्शन या सिग्नल फंक्शन 1 से इंक्रीमेंट करेगा, आंसर 12 ही आएगा. इजी था? इजी था? चलो अगर इजी था तो एक ये क्वेश्चन सॉल्व करो. इट कैन बी एन एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन. ओके, एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन हो सकता है, तो जल्दी से सॉल्व करके बताओ. वेट कर रहा हूं आपका आंसर. मल्टीपल आंसर्स कैन बी करेक्ट. एक भी आंसर नहीं आया. चलो, कंसिडर अ सीमा फोर एस इनिशियलाइज विद वैल्यू 27. अगेन ये काउंटिंग टाइप का है. यस, क्योंकि एस की वैल्यू 0-1 के बियॉन्ड है. इट्स अ काउंटिंग सीमा फोर. चलिए, अच्छी बात है, आगे बात करते हैं. S is 27. Which of the following options gives the final value S is equal to 12? सबसे पहले तो 12 p फंक्शन अगर चलाए हमने, तो माइनस 12, 27 माइनस 12 एंड v फंक्शन 15 टाइम्स प्लस 15, कितना हो जाएगा ये? How much it will be? 27 minus 12 plus 15 is actually 30. We are getting 12? No. Option A is wrong. Second, only 15 p functions. 27 minus 15. P function will decrease the value each one time. So 15 times p function means 15 subtractions, 15 decrement. Answer is 12. Got it. Second option looks correct, but I told multiple options can be correct. Next one. Third one. Execution of 23p and 8p. 27 minus 23 plus 8. Minus 23, 4 plus 8, 12. Yes, I am getting semaphore 12. B is also correct. Next,
Next, next, next. D option. D option says execution of 21P and 6V. 27 minus 21 plus 6. 27 minus 21, 6 plus 6, 12. और एक ये भी करेक्ट हो गया. So what is the answer? B and C and D. Okay. Next question. Should we go for the next question? Fine. Okay. If you guys don't know about that, I love music and I love to hear songs. तो अगर आप में से कोई ऐसा वॉलंटियर है जो गाने गा सकता है, ऑफ कोर्स इट विल बी अ गुड एंटरटेनमेंट. अरे मैंने ऐसा नहीं बोला कि सुर में गाओ, ताल में गाओ, बस गाओ. चलिए अगला प्रश्न ये रहा आपके स्क्रीन पर, कंप्यूटर के, लैपटॉप के, या जो भी आपका फोन का या आईपैड या फिर टैबलेट जो भी स्क्रीन है उस पर. लुक एट दिस क्वेश्चन नेक्स्ट. हो रीड द क्वेश्चन एंड सॉल्व इट. आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर. तो यस यस का मतलब आप कोई में से कोई गा रहा है सॉन्ग्स. यू माइट हैव इंटरेक्टेड विद मी ऑन अनअकैडमीज प्लेटफॉर्म एंड माइट हैड सम लिटिल चिट चैट सेशंस ओवर देयर, फनी वेज, राइट. आई विल ट्राई टू हैव और आई विल ट्राई टू ब्रिंग सम interactive session for you on YouTube also. If all those members who are not able to come on an academy's platform, for you guys I will try to bring some kind of interactive session, some chit chat session for you. Sir please ek bar atomic process repeat kar dijiye. Aryan, atomic ka matlab hota hai ki ek process jo agar shuru hui hai to wo puri khatam hoke hi manegi. Agar usko beech mein aapne abruptly rok diya kisi bhi reason ki wajah se, failure ki wajah se, agar wo process ruk gayi beech mein, to aapko roll back karna padega us state pe, jis state pe aap keh sakte hain कि आपका वो प्रोसेस चालू ही नहीं हुआ था. तो अगर उस प्रोसेस ने बीच में कोई चेंजेस किए तो वो चेंजेस आपको रिवर्ट करने पड़ेंगे. जैसे कि आपका ट्रांजेक्शन होता है, पैसे आप ट्रांसफर करते हो, राइट. तो पैसे ट्रांसफर करते वक्त क्या होता है, पैसे ट्रांसफर करते वक्त अगर आपका ट्रांजेक्शन पूरा हो गया तो वेल एंड गुड, नहीं हो पाया, बीच में कहीं रुक गया, तो अगर आपके अकाउंट से पैसे कट हो गए हैं तो वो वापस रिवर्ट हो जाते हैं. क्यों? क्योंकि वो ट्रांजेक्शन एटॉमिक ऑपरेशन था. चलिए क्या आएगा आंसर इसका. किसी ने बोला 2, किसी ने बोला 9, 2, 10, 10, 2. चलिए पहले क्वेश्चन रीड करते हैं. Consider a semaphore S initialized with value 1. Okay, semaphore S initialized with value 1. Consider 10 processes P1 to P10. Okay, all processes have same code as given below. Wait S, critical section, signal S. But one process P10 has signal S in place of wait S. Wait S ki jagah pe signal S hai us process mein. ओके मान लिया. इफ ऑल प्रोसेसेस टू बी एग्जीक्यूटेड ओनली वंस, एक ही बार पूरी प्रोसेस चलेगी, देन मैक्सिमम नंबर ऑफ प्रोसेसेस व्हिच कैन बी इन क्रिटिकल सेक्शन टुगेदर इज, एक ही बार प्रोसेस चलेगी एक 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 सारी, तो कितनी मैक्सिमम प्रोसेसेस एक साथ क्रिटिकल सेक्शन में जा सकती है. ओके तो ये देखो क्या लिखा है यहां पे. प्रोसेस P10 हैज सिग्नल एस इन प्लेस ऑफ वेट एस, बट सिग्नल एस की जगह तो सिग्नल एस ही रहेगा. हाँ, वेट एस की जगह भी सिग्नल एस रहेगा. यस, तो आपके पास P1 से लेके P9 तक की प्रोसेस का जो कोड है, दैट कोड विल बी वेट एस क्रिटिकल सेक्शन सिग्नल एस, और P10 जो है वो सिग्नल एस क्रिटिकल सेक्शन सिग्नल एस. मान लिया. यहां क्या लिखा है, यहां लिखा है ऑल प्रोसेसेस टू बी एग्जीक्यूटेड ओनली वंस, सिर्फ एक बार पूरी प्रोसेस चलेगी और खत्म हो जाएगी. तो किसी प्रोसेस को बार बार एग्जीक्यूट कर सकते हो? नको रे बाबा, नहीं कर सकता मैं. एक प्रोसेस को एक से ज्यादा बार एग्जीक्यूट नहीं कर सकता मैं. तुम्हें क्या करेगा मैं, एक ही बार करेगा.
Now the question is maximum how many processes can enter into critical section, and your answer can be कि जितनी मैक्सिमाइज कर सको सीमा फोर को कर लो ताकि वो प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में उतनी प्रोसेसेस जा पाए. क्यों? क्योंकि जितनी अलग दूसरी प्रोसेसेस हैं वो सारी प्रोसेसेस क्या कर रही हैं, शुरुआत में वेट टेस्ट चलाती हैं. ये देखो P1 से P9 क्या चला रही है, वेट. तो वेट क्या करेगा, सीमा फोर की वैल्यू को डिक्रीज करेगा, बट अगर जीरो आ गया सीमा फोर तो आगे नहीं बढ़ सकता. समझे? नहीं बढ़ सकता. नो. तो फिर क्या करना पड़ेगा, ट्राई टू मैक्सिमाइज द सीमा फोर सो दैट मैक्सिमम प्रोसेसेस कैन रीच इनटू क्रिटिकल सेक्शन. कैसे करेंगे एक काम करते हैं. सीमा फोर की इनिशियल वैल्यू क्या है, 1 है ना. रन S10 फर्स्ट, पहले S10 को चला लो. अगर S10 को चलाया तो S10 पूरा एग्जीक्यूट होगा एक बार में. यस. सिग्नल S किया, 2. क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट किया, यस. आफ्टर दैट सिग्नल S किया एक और बार, बिकम्स 3. पूरा S10 चल गया और उसने सीमा 4 की वैल्यू बना दी 3. अब आपका आंसर बदल जाएगा. अब आप आंसर बदल दोगे. हाँ, सर नहीं, आंसर 2 नहीं सर 3 आएगा, सर 3 नहीं 4 आएगा, 4 नहीं 10 आएगा. अब आंसर बदल जाएगा. रन S10 फर्स्ट, कंप्लीट कर लो इसको. कर लिया, उसके बाद आप एनी थ्री प्रोसेसेस कैन एंटर इनटू क्रिटिकल सेक्शन. अब कोई भी 3 प्रोसेसेस जो हैं क्रिटिकल सेक्शन में जा सकती हैं. कौन सी, जो आपकी मर्जी करे, P1 से P9 के बीच में उन प्रोसेसेस को लेके जाओ, क्योंकि उनमें वेट एस है तो वो एक एक से डिक्रीज करेगा इस सीमा 4 को. यस. एंड एक एक करके वो जीरो कर देंगी. 3 प्रोसेसेस एक के बाद एक एंटर हो जाएंगी क्रिटिकल सेक्शन में. यस. उसके बाद नहीं हो सकती. क्यों? एट ए टाइम 3 से ज्यादा प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में नहीं हो सकती. कोई एक आएगी सीमा 4 को प्लस करेगी तो कोई दूसरी प्रोसेस एंटर हो सकती है. अब आपके पास ऑप्शन दूसरे भी हो सकते हैं. लाइक आपने पहले P1 को रन किया. सी, मल्टीपल सॉल्यूशंस आर देयर फॉर द सेम क्वेश्चन. कि आप पहले रन करो P1 को, लेट्स से रन P1 एंड मेक इट इनटू क्रिटिकल सेक्शन. पहले P1 को रन करके क्रिटिकल सेक्शन में कर दो तो S की वैल्यू इनिशियली 1 थी जो अब क्या हो जाएगी, 0. फिर अब P10 रन करो एंड S बिकम्स 1 अगेन. क्या हो जाएगा, S वापस से 1 आ गया. ठीक है, P10 इज इन क्रिटिकल सेक्शन. यस. अब P2 से लेके P9 के बीच में किसी भी प्रोसेस को रन करा दो. अब मैंने जो शुरुआत में P1 किया था, P1 से लेके P9 के बीच में कोई भी एक प्रोसेस को रन करा सकते हो, वो क्रिटिकल सेक्शन में जाएगी, बिल्कुल चली जाएगी. सीमा 4 एक तो है ही, उसके बाद वो क्रिटिकल सेक्शन में जाके S की वैल्यू 0 कर देगी. फिर P10 रन करो तो S की वैल्यू इंक्रीमेंट हुई, P10 क्रिटिकल सेक्शन में पहुंच गया. जी हाँ, फिर एक कोई भी दूसरी प्रोसेस आप क्रिटिकल सेक्शन में ले जा सकते हो. तो फिर आपके पास ऑप्शन आ गए 3. हाँ जी, काउंटिंग सीमा 4 ही है. बिल्कुल काउंटिंग सीमा 4 ही है, क्योंकि आपकी वैल्यू S की वैल्यू ऑफकोर्स 2-3 हो पा रही है. कंसिडर अ काउंटिंग सीमा 4. ये लो भैया, काउंटिंग सीमा 4 ही है ये. यहां काउंटिंग सीमा 4 ही है. So run P10 and S becomes 1, P10 in its critical section. Now run any of P2 to P9 and it can go into critical section. तो कितनी प्रोसेस हो गई क्रिटिकल सेक्शन में, 3. तो मल्टीपल सॉल्यूशन हो गए, बट मैक्सिमम का आंसर तो 3 ही आएगा. मैक्सिमम का जो आंसर है वो तो 3 ही आएगा. आया मजा क्वेश्चन सॉल्व करने में? Did you enjoy solving question? Yes or no? अब सुनो,
कल हम इसी टाइप के बहुत सारे अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उनके अलग अलग वेरिएंट्स. व्हाई वेरिएंट्स? जस्ट बिकॉज योर माइंड एंड योर थिंकिंग प्रोसेस विल ओपन व्हेन यू अंडरस्टैंड ऑल द सिनेरियोस. एक क्वेश्चन का एक सिनेरियो समझ में आया जो मैंने समझाया, अब उसी क्वेश्चन में एक वेरिएंट दे दिया तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, दैट यू विल लर्न. एंड देन और वेरिएंट आया तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, और भी आपको सीखने को मिलेगा, बट वो तभी मिलेगा जब आप कल लाइव आएंगे और साथ में प्रैक्टिस करेंगे. टुमारो वी आर हैविंग सच काइंड ऑफ सो मेनी क्वेश्चंस प्रैक्टिस. मजा आएगा, बहुत अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सीखने को मिलेंगे और बहुत गजब गजब के क्वेश्चन हैं, वेरिएंट्स हैं और उनमें अलग अलग टाइप के सॉल्यूशन की मेथड. ठीक है, तो कल हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे क्लासिकल प्रॉब्लम्स ऑन सिंक्रोनाइजेशन, लाइक बाउंडेड बफर होता है, थिंकिंग फिलोसोफर सॉल्यूशन होता है जिसमें दो टाइप के लोग होते हैं, एक टाइप के लोग होते हैं जो दो काम करते हैं, या तो खाते हैं या सोचते हैं, पक्के इंजीनियर हैं. ठीक है, और फिर आपके पास एक रीडर राइटर प्रॉब्लम भी है, इनके सॉल्यूशन देखेंगे एक एक करके हम. ओके, कुछ स्पेशल सेशन है, बट वो स्पेशल सेशन आप लोगों को अटेंड करने हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है. अगर आप लोग गेट की तैयारी कर रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपकी प्रिपरेशन जो है वो सही नहीं जा रही है, क्यों यूटिलाइज नहीं हो पा रहा है टाइम, सही आपको नहीं मिल पा रहा है सेशन का, या फिर पर्टिकुलर शेड्यूल नहीं मिल पा रहा है, प्लान नहीं बन पा रहा है, टेस्ट सीरीज कब लगाएं उसका समझ नहीं आ रहा है, कब कोर्सेस खत्म करना है ये समझ नहीं आ रहा है, तो मैं दूंगा आपको प्लान. यस, आई एम गोना गिव यू अ प्लान ऑफ नेक्स्ट 7 months की उसे कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं. तो टेस्ट सीरीज के बारे में बताऊंगा, शेड्यूल के बारे में बताऊंगा, कोर्सेज कब खत्म कर सकते हो ये बताऊंगा, रिविजन स्ट्रेटेजी बताऊंगा, बहुत कुछ होगा इस सेशन में. कब है ये? टुमारो 4:30 PM. तो बिल्कुल मिस नहीं करें, बिल्कुल भी मिस ना करें, अदरवाइज आपको खामियाजा भुगतना पड़ सकता है. तो लाइव आप सुनो, समझो और फिर इंप्लीमेंट करो, डेफिनेटली यू गोना गेट रियली रियली ग्रेट पॉइंट्स टू गो अहेड विद योर प्रिपरेशन. इसके अलावा अगर आप लोग को अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई डाउट है तो एक और सेशन है 12th of June सैटरडे को 12 PM पे, वो है आस्क मी एनीथिंग. ये मेरी डिजिटल थेरेपी सेशन चलते हैं आप लोगों के लिए, ताकि मैं आपके साथ में लाइव आके आपके क्वेश्चन लेके और आपके क्वेश्चन के सोल्यूशन दे पाऊँ लाइव. तो ये सेशन रहेगा 12 PM को, कहाँ पे? 12th June पे, यूट्यूब पे ही. इफ यू गाइज आर फॉलोइंग द मशीन लर्निंग कोर्सेस, कल से स्टार्ट हो रहा है क्लासिफिकेशन और रिग्रेशन की थ्योरी. ये पर्टिकुलर कोर्स आपका लाइक एमटेक में जो आप मशीन लर्निंग पढ़ोगे उससे डायरेक्टली कनेक्ट करेगा आपको. तो अगर आप मशीन लर्निंग पढ़ना चाहते हैं एमटेक में, या कोई भी सर्टिफिकेशन करना चाहते हैं, तो आपको थ्योरेटिकल पार्ट नहीं पढ़ाया जाता है इनिशियली इतने इस डीप लेवल पे. तो मैं पढ़ाऊंगा आपको और बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा, पहले थ्योरी फिर प्रैक्टिकल. और ये स्टार्ट हो रहा है कल से 2:45 PM फ्राइडे 11th of June. तो कल मिलेंगे 2:45 PM यूट्यूब पे ही, और फ्री क्लासेस हैं एकदम डिटेल में. मशीन लर्निंग स्टार्ट की जाएगी कल रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन से रिलेटेड. अगर आपको PDF चाहिए क्लासेस की, देन यू कैन ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल और आपको PDF मिल जाएंगी क्लासेस की, जो यहाँ पे होती हैं अनाउंसमेंट्स वगैरह जितने भी होते हैं क्लास में, और जितने हमारी टीम के अनाउंसमेंट होंगे वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे. लास्ट बैच असेंड और इवॉल्व टाइप की स्टार्ट हुई है कब से? 9th of June से. तो अगर कोई भी अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहता है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो बॉस, अदरवाइज फिर आपको फुल लेंथ प्रिपरेशन के लिए लोगों से पीछे रहना पड़ेगा. ये है टॉप एजुकेटर्स ऑफ कंट्री जो आपको पढ़ाएंगे, इनके अलावा भी और भी बहुत एजुकेटर और उनके बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल है अनअकैडमी प्लस पे, सब अनलिमिटेड टाइम्स आप देख सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हो किसी भी बैच के किसी भी कोर्स को. तो अगर आपको स्ट्रक्चर्ड वे में फॉलो करना है तो एक लास्ट आपके पास ऑप्शन है, अपॉर्चुनिटी है, यूज करो VDEEP10 कोड और प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेके जल्दी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो. अगर आप लोगों को, हिमांशु यू विल गेट अ कॉल वेरी सून, टुमारो वी आर गोइंग लाइव इन द इवनिंग. अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि आपको ज़्यादा डिस्काउंट चाहिए तो ये कॉम्बैट टेस्ट लिखो. कॉम्बैट टेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट है, नेक्स्ट 13th को होने वाला है 11 AM पे, हर संडे को होता है. इस कॉम्बैट टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे 20 क्वेश्चन. एक गेमिफाइड कंटेस्ट है जिसको आप 60 मिनट में सॉल्व करोगे. अगर आप इस पर्टिकुलर गेमिफाइड कंटेस्ट में रैंक लेके आते हो 1 से लेके 3 तक, तो आपको अनअकैडमी का प्लस का सब्सक्रिप्शन 1 साल का एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा. अगर आपकी रैंक है 4 से लेकर 10 तक तो 75% का डिस्काउंट, 11 से 50 तक तो 50% का डिस्काउंट, और 51 से 100 तो 25% का डिस्काउंट आपको मिलेगा. इस अनअकैडमी कॉम्बेट को आप एक्सेस कर सकते हो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे. और अगर अनलॉक कोड पूछे तो ये यूज कर लेना, VDEEP10 फ्री है, टेस्ट प्रैक्टिस के लिए लिख सकते हो, अपनी
प्रिपरेशन के असेसमेंट के लिए लिख सकते हो ये टेस्ट कि हाँ हमारी प्रिपरेशन किस लेवल तक पहुंची है और आप इस किसी भी क्रंच सिचुएशन में क्या रिएक्ट करते हो, ये इसको जानने के लिए आप ये कर सकते हो। अगर आप लोगों को यहाँ के कंटेंट और इस लेक्चर के सीरीज और इस चैनल का कंटेंट अच्छा लगता है तो सपोर्ट करिए इस चैनल को। कैसे? बाय लाइकिंग द सेशन एवरी टाइम यू कम हियर, बाय शेयरिंग दीज सेशंस ऑन योर सोशल मीडिया एंड विद ऑल ऑफ योर फ्रेंड्स। सब्सक्राइब कर लो चैनल को और नोटिफिकेशन भी ऑन करके रखो ताकि जब भी कोई क्लास आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। थैंक यू सो मच गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट सेशन। टिल देन हैव ए ग्रेट डे। बाय बाय एवरीबॉडी।